असलकुम उर्दू बाल भारती मराठी सबक नंबर दो सिंह आणि कोल्हा जमात सुअम चित्र पहा प्रत्येक चित्रात काय काय दिसते ते सांगा गोष्टी ऐका गोष्टी सांगा एक होते जंगल तिथे होते सिंह तो पड़ला आजारी कोल्हा आला त्याला भेटायला सिंह मनाला माला भूक लागली मी आजारी आहे तू इतें जबरदस्त शिकार शोध यानी एक जंगल था वहाँ पर शेर रहता था और वो एक दिन बीमार पड़ गया और लोमड़ी उसको मिलने के लिए आई तो शेर शेर ने लोमड़ी से कहा मुझे भूख लगी है मैं बीमार हूँ तो यहाँ पास में ही मेरे को खान शिकार शिकार मेरे लिए पकड़ कर ला हाँ लगे स्निक तो कोल्हा मनाला राणात मेढा चरताना दिस लिया यानि जो लोमड़ी थी उसने हाँ कहा और वो वहाँ से निकल गई और उसने देखा कि जो मेंढी है वो अंग जो चारा चरने के लिए वहाँ पर वहाँ पर च भटक रही है कोल्हा मनाशीच म्हणाला वा चांगली शिकार आहे एक मेंढी पकडून सिंहकडे घेऊन जाऊ कोल्हा हळूहळू मेंढीजवळ जाऊ लागला कुत्रा दु, दु दुरून हे पाहत होता यानी जो को जो लोमड़ी थी वो दिल, वो दिल के दिल में खुश हो गई और बोली वाह बहुत अच्छा शिकार मिला एक मेंढा एक मेंढा पकडूंगा और शेर के पास लेकर जाऊंगा और स्लो और लोमड़ी आहिस्ता आहिस्ता क्या करने लगी मेंढ़ी के पास जाने लगी और उसके वहाँ से दूर खड़े रहकर कुत्ता ये सब देख रहा था कुत्रा कोल्हा कोल्हा मागे धावा धाव धावला कोल्हा वेगा पड़ू लागला अभी कुत्ता जो है वो लोमड़ी के पीछे पड़ गया और जो लोमड़ी है वो वहाँ से बहुत तेज़ी से भागने लगी कोल्हा मनाशी मनाला सुटलो बा सुटलो सुटलो बुआ एकदच चला आता सिंहकडे जाऊ सिंह म्हणाला काय रे काय झालं कुठे आहे शिकार अभी लोमड़ी जो है वो कुत्ते से बचकर निकल गई वहाँ से और उसने चैन की सांस ली और बोलती बोलती है चलो अभी मैं जाती हूँ शेर के पास सिंहा मनाला रे काय जाल कुटे आए शिकार शिकार जो शेर है वो लोमड़ी से पूछने लगा कि काय रे शिकार जो तू करने के लिए गया था मेरे लिए कोढ़ा मनाला शिकार दिसली मी पकड़ पकड़ा प्रयत्न तेवढ्यात कुत्रा माझ्यावर धावू लागला म्हणून मी परत आलो आता जातो दुसरा दूसरा शिकार शोधतो अभी वापस फिर उसने कहा उसने शेर से कहा कोल्हा ने के मे को शिकार मिला था मैं देख रहा था उसको पकड़ने की कोशिश कर रहा था पर मेरे पीछे क्या लग गया कुत्ता लग गया अब मैं वापस जाऊंगा और शिकार शोध कर आऊँगा पूरे झाले असेल ते तुम्हें सांगा अभी इसके आगे क्या कहानी हो सकती है वो आप सब बताइए जजाकल्ला